हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं आज बना रही हूँ चिकन आलू गोश्त, जिसके लिए मैंने एक कढ़ाई में घी को गर्म करने के लिए रखा है। जब घी अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें आपने चिकन को ऐड करना है। चिकन को घी में ऐड करके इतना फ्राई करना है कि चिकन का कलर जो है वो चेंज हो जाए। 5 से 6 मिनट तक मैं इसको अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। जब ये अच्छे से कलर चेंज कर ले अपना, तो इसको फिर मैं डिश आउट कर लूँगी। अभी इसको मैं साथ साथ हिलाती भी जा रही हूँ ताकि ये बैलेंस रहे, कहीं से इसका कलर डार्क ना आ जाए। जब ये इसका कलर चेंज हो गया, मैं इसको अब निकाल लूँगी। और इसके आलू गोश्त के मसाले के लिए मैंने प्याज काटा है। 3 बड़े प्याज मैंने बारीक काट लिए हैं। चिकन को निकाल के इसी घी में अब मैं जो प्याज मैंने बारीक काटे हुए थे उसको मैं इसमें ऐड करूँगी। प्याज को ऐड करके आपने इसको फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं, जितना उसका कलर गोल्डन ब्राउन आ जाए। मैं इसको साथ साथ हिलाती जाऊँगी। ये प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन हो गया है, अच्छे से मैं साथ साथ इसको हिलाती रहूँगी। साथ ही इसमें मैं ऐड करूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट 2 खाने के चम्मच। इसको भी मैं प्याज की तरह गोल्डन ब्राउन फ्राई करूँगी और साथ साथ हिलाती जाऊंगी। ये अच्छे से जब मिक्स हो जाए और दोनों का कलर एक जैसा हो जाए तो इसमें मैं ऐड करूंगी, मैंने 4 बड़े टमाटर लिए, उनका मैंने पेस्ट बना लिया है। आप इसमें दही भी ऐड कर सकते हैं। मैं इसको अब इस स्टेज पे अब इसमें मैं ऐड करूंगी टमाटो पेस्ट। इसको मैं ऐड करके अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। सारा मिक्स हो गया। जब ये टमाटर और अदरक लहसुन प्याज अच्छे से सब मिक्स हो गया है, अब मैं इसमें स्पाइसेस जो मैंने इसमें ऐड करने हैं वो डालूँगी। जिसके लिए मैंने नमक 1 टीस्पून, रेड चिली पाउडर 1 टेबलस्पून, हल्दी 1 टीस्पून, गरम मसाला 1 टीस्पून और दालचीनी 1 स्टिक बड़ी ली है। इन सबको मैं इसमें ऐड कर लूँगी और मसाला अच्छे से हम इसको भूनते जाएंगे। पाकिस्तान में आलू गोश्त बहुत फेमस है और लोग बहुत शौक़ से खाते हैं। अब मैं अच्छे से मसाले को मैंने भून लिया है। इसका घी ऊपर आ गया तो मैं इसको ग्राइंडर में डाल के ब्लेंड करने लगी हूँ। जब ये मसाला इसका ब्लेंड हो जाए, इसको वापस कढ़ाई में डालें और साथ ही मैंने जो चिकन फ्राई करके बाहर निकाला था, अब उसको इस मसाले में मैं ऐड कर दूंगी। चिकन अभी कच्चा है, इसको मैं मसाले में मिक्स करके हल्की आंच पे 10 to 15 मिनट्स के लिए कुक करूंगी ताकि चिकन अच्छा सा गल जाए। अब चिकन को मैं अच्छे से पहले मसाले में मिक्स कर लूँगी। जब चिकन गल जाएगा तो हमारा सारा घी या ऑयल जो है वो ऊपर आ जाएगा और मसाला भी हमारा और अच्छे से भुन जाएगा। अब मैं इसको अच्छे से हिला रही हूँ और इसमें मैं, अगर तो आप पानी मिक्स करना चाहते हैं थोड़ा सा तो आपकी मर्ज़ी है। मैंने वैसे ही हल्की आंच पे इसको रख दिया है। ये आफ्टर 15 मिनट्स ये गल गया है चिकन हमारा, घी भी ऊपर आ गया। अब इसमें मैं आलू ऐड करूँगी। आलू जितने आपको पसंद है, कम या ज़्यादा कर सकते हैं आप। आलू ऐड करके इसमें मैं हरी मिर्चें भी 2-3 ऐड करूँगी और इसको फिर 10 मिनट्स के लिए रख दूँगी, आलू हमारे गल जाएँ ताकि, और आँच इसकी हल्की आँच कर दूँगी ताकि घी भी सारा इसका ऊपर आ जाए। ये मैंने इसको रख दिया है। आफ्टर 10 मिनट्स के बाद मैं इसको देखूँ, थोड़ा सा पानी भी अगर आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं इसमें। मैं और मुझे आलू चिकन में शोरबे में हरी मिर्चें बहुत मज़े की लगती हैं। अब मैं आलू को चेक कर रही हूँ, अभी थोड़ा सा हार्ड है। अगर आलू आपको कच्चा लगे थोड़ा सा आपने 3-4 मिनट के लिए दम पे रख देना है इसको। हरी मिर्चें, हरा धनिया डाल दें आप इसमें और इसमें स्पाइसेस में गरम मसाला ऊपर लास्ट में डाल दें, इससे इसकी स्मेल बहुत अच्छी हो जाती है। ये मैं इसमें गरम मसाला ऐड करने लगी हूँ और ये हमारा यह मज़ेदार सा आलू गोश्त का शोरबा
तैयार हो गया। गरम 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 नान या ख़मीरी रोटी के साथ इसको खाएं और सर्व करें। इंजॉय। अल्लाह हाफिज़।